إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا کا مستحق ہے ہماری اور آپ کی ہر ایک چھوٹی بڑی عبادت کا ہماری ہر بندگی کا اور ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور کوشش کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال ہے اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کے اس دین سے واقف کروایا جو دین ہماری اس دنیا کی بہتری کی بھی ضمانت ہے اور اللہ تعالیٰ کے پاس آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی بھی ضمانت ہے حاضرین گرامی اس دنیا کے اندر ہر انسان یہ خواہش لے کر جیتا ہے کہ وہ ایک کامیاب انسان ہو ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ زندگی میں جو بھی کرے اس میں وہ کامیاب ہو اسے کہیں ناکامی نہ ملے آپ ایک ڈاکٹر کی بات کریں کسی انجینئر کی بات کریں کسی دکاندار کاروباری کی بات کریں کسی بڑے بزنس مین کی بات کریں یا پھر یہ کہ معاشرتی سطح پہ شادی بیاہ کر کے گھر بسانے والے آدمی کی بات کریں ہم میں سے ہر آدمی کامیاب ہونا چاہتا ہے ناکامی کسی کو پسند نہیں ہم سب چاہتے ہیں کہ ہم جو کرے اس میں اللہ ہمیں کامیابی عطا کرے اور ہم کامیابی کے علاوہ کسی اور چیز کا سامنا اپنی زندگی میں نہ کریں یہ ہم میں سے ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے
लेकिन मसला हमारा और आपका ये है कि हम और आप अक्सर ये समझ नहीं पाते हैं कि हमारी और आपकी हकीकी कामयाबी क्या है। कई बार ऐसा होता है कि हम और आप उन बातों को अपनी कामयाबी का मेयार बना लेते हैं जो बातें कामयाबी का मेयार है नहीं, और कई बार ऐसा होता है कि एक आदमी कामयाबी का मेयार तो सही पहचानता है लेकिन उसके लिए जो रास्ता अपनाता है, जो तरीका वो अपनाता है, वो तरीका उस कामयाबी तक पहुंचाने का रास्ता होता नहीं है। इसीलिए हमारी और आपकी जिंदगी में हमारी और आपकी ये ख्वाहिश कि मैं एक कामयाब इंसान बनकर अपने मैदान में खड़ा रहूं और मरते दम तक अपनी जिंदगी में कामयाबी ही के रास्ते पे जमा रहो, ये महज ये ख्वाहिश बन के रह जाती है, हम और आप हकीकत में कामयाबी से हमकिनार नहीं हो पाते। इसीलिए आज आप हजरात और ख्वातीन के सामने मैं एक बड़ी अहम बात रखना चाहता हूं कि हमारी और आपकी जिंदगी में हमारी और आपकी कामयाबी का मेयार क्या होना चाहिए और कैसे हम अपनी जिंदगी को कामयाबी से हमकिनार कर सकते, ये हमें समझना चाहिए। देखिए मैं आपको एक बात बताता हूं और वो बात ये है कि कामयाबी का एक सादा सा उसूल ये है कि जब आप मान लें एक दिन आपने गुजारा तो आज शाम जब आप बैठे अपने घर में या अपने बिस्तर पे लेटे और आप आज दिन भर की मसरूफियात को पलट कर देखें तो आपको इत्मीनान होना चाहिए आज की किए हुए आपके लिए गए स्टेप, आपके किए गए किसी इकदाम पर आपको कोई अफसोस नहीं होना चाहिए, कोई अफसोस नहीं कि हाँ आज मैंने ये गलत कर लिया, ये नहीं किया होता तो अच्छा होता, वो नहीं किया होता तो अच्छा होता। आपको अगर ये इत्मीनान है पहले नंबर पर कि आज मैंने सब कुछ ठीक ठाक किया है, और दूसरी चीज ये है कि कल के बारे में अगर आप वहीं बैठे बैठे सोचें तो आपको कल के बारे में भी एक तरह का इत्मीनान हो कि हाँ मेरा कल महफूज है, मेरा कल जमानत है, कल मेरा नुकसान से दो चार नहीं होगा। ये अगर आपको इत्मीनान हो तो आप कहते हैं कि मेरा आज कामयाबी से हमकिनार हुआ, इसलिए कि मुझे अपने माजी का अफसोस भी नहीं और मेरे अपने मुस्तकबिल को लेकर मुझे कोई डर भी नहीं, कोई अंदेशा भी नहीं, कोई खतरा भी नहीं। ये कामयाबी का एक सादा सा उसूल है कि आप अपने मेयार पर देख लें। आप बिजनेसमैन हैं, आपने कोई डील की, आप ये देखते हैं कि डील जो हुई है उसमें मेरा कोई घाटा नहीं, ठीक ठाक हूं और आइंदा भी इसकी वजह से मुझे कोई नुकसान नहीं होगा, इस डील की वजह से मेरे कारोबार में मुझे बड़ा नुकसान नहीं होगा। आप ये समझते हैं कि मैंने कामयाब डील की है, न माजी का अफसोस है, न मुस्तकबिल की मुझे फिक्र है, सही ट्रैक पे मैं जा रहा हूं। याद रखो ये कामयाबी और नाकामी के मेयार को तय करने का बड़ा सादा सा उसूल, जो आपने डिसीशन लिया, जो आपने किया है उस पर आपको अफसोस ना हो, और जो आइंदा आपके सामने कल आपका फ्यूचर आपका मुस्तकबिल आ रहा है उसके बारे में आपके अंदर किसी किस्म का डर ना हो, खौफ ना हो, अंदेशे आपके अंदर ना हो, तो आप यूं समझिए कि अल्लाह के फजल व करम से आप सही ट्रैक पे जा रहे हैं, कामयाबी से हम किनार हो रहे हैं। भाइयों ये जो बात मैंने आपके सामने एक दिन की दी है कि आप जब शाम में बैठे तो गुजरे हुए दिन का अफसोस ना हो, आने वाले कल का आपके अंदर डर ना हो, यही मेयार हमारी और आपकी जिंदगी के लिए भी है कि जिस वक्त हमारी और आपकी जिंदगी का आखिरी लम्हा हो या आखिरी लम्हात हो, जिंदगी का आखिरी दिन हो या जिंदगी के आखिरी अय्याम हो, हम अगर पलट कर देखें हमें अपनी पिछली जिंदगी के किसी लम्हे पे अफसोस नहीं है, हमें अपनी जिंदगी के गुजारे हुए अय्याम पे अफसोस नहीं है, हम ये देखते हैं कि अल्लाह के फजल व करम से सारी जिंदगी बड़े अच्छे अंदाज से गुजरी है। और फिर इतना ही नहीं, मुस्तकबिल को लेकर कि आज मैं मर जाऊंगा तो कल मेरा क्या होगा, इसका डर ना हो, भला आपके दिल में ये इत्मीनान हो, यकीन हो, अल्लाह से ये उम्मीद हो, हुस्ने ज़न हो कि नहीं मैंने ऐसी जिंदगी गुजारी है कि अल्लाह मेरे कल को जाये नहीं करेगा। अगर इस यकीन के साथ हमारी और आपकी जिंदगी का खातिमा होता है या मेरी और आपकी जिंदगी के आखिरी लम्हात में, जिंदगी के आखिरी मौके पर ये इत्मीनान मुझको और आपको मिल जाए, आप यूं समझिए हम और आपने कामयाब जिंदगी गुजारी, हम और आपने कामयाब जिंदगी गुजारी है। अगर हम और आप ये समझ सकें हाजीने गिरामी, अगर यही मेयार हम मान के चलें
कि बात एक दिन की हो कि सारी जिंदगी की, माजी का गम ना हो, मुस्तकबिल का अंदेशा ना हो, ऐसी ही कामयाब जिंदगी मुझको और आपको चाहिए, तो फिर हम और आपको कुरान और सुन्नत में एक बात ढूंढनी पड़ेगी कि ऐसी जिंदगी, ऐसी कामयाबी का वादा अल्लाह ताला ने किस चीज पर किया है, किस चीज पर किया है। हम अपनी जिंदगी में ऐसा क्या करें, अपनी जिंदगी में ऐसा क्या करें कि अल्लाह तबारक व तआला वाकई मानों में हमारी जिंदगी की शाम, हमारे दिन की शाम हो या हमारी जिंदगी की शाम हो, जब हम अपनी मंजिल के करीब पहुंच रहे हो तो वाकई मानों में हम और आपको अल्लाह ताला ऐसे ही इत्मीनान से नवाजे कि न माजी का गम है न मुस्तकबिल की फिक्र है। ऐसी जिंदगी अल्लाह ताला कब और कैसे अता करता है, इस सवाल का जवाब हमें कुरान और सुन्नत में ढूंढना पड़ेगा। और अगर हम ढूंढे तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक से जायद मुकाम पर यह जवाब हम और आपको दिया है। ये बात अल्लाह ताला ने हम और आपको समझाई है कि ऐसी कामयाब जिंदगी अल्लाह ताला किन बुनियादों पे अता करता है। मैंने आपके सामने आयत करीमा पढ़ी, अल्लाह ने फरमाया अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सुनो, जो अल्लाह ताला के वली होते हैं, जो अल्लाह ताला के करीबी बंदे होते हैं, जो अल्लाह ताला के महबूब बंदे होते हैं, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उन पर ना तो खौफ होगा ना ही वो गम करेंगे, ना ही उन पर कोई खौफ होगा ना ही वो गम करेंगे। मुफस्सिरीन ने लिखा ला खौफुन अलैहिम, यानी मुस्तकबिल के बारे में उनको कोई डर नहीं होगा, वो अल्लाह से हुस्ने ज़न के साथ जिएंगे, यकीन के साथ जिएंगे कि अल्लाह ताला मेरे मुस्तकबिल की जमानत अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह की तरफ से दी हुई जमानत है, खौफ भी नहीं होगा। वला हुम यहज़नून, ना ही अपने माजी पे किसी चीज पे गम होगा। दुनिया मिली ना मिली, कम मिली ज्यादा मिली, कभी मिली कभी ना मिली, दुनिया की कोई भी एक चीज मिली ना मिली, उनको इसका कोई गम नहीं होगा। वो इस दुनिया से जाएंगे तो इस हालत में कि न डर न गम उनकी जिंदगी में होगा। और ये अल्लाह के वली कौन हैं जिनको अल्लाह ताला ये सआदत अता करेगा? अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, जिन लोगों के अंदर ये दो बुनियादें रहे, एक तो अल्लाह तबारक व तआला पर नहीं, पूरे दीन और ईमान के साथ आदमी को अल्लाह ताला ईमान अता करे, जो ईमान वाले हो, जो ईमान वाले हो, व कानू यत्तकून, और जिंदगी तकवे के मेयार पर पूरी गुजारते हो, जिंदगी तकवे के मेयार पर पूरी गुजारते हो, तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से ये जमानत है। यानी सादा अल्फाज में मैं आपके सामने कहूं, हम और आप ये चाहते हैं कि हमारी और आपकी जिंदगी जब अपनी मंजिल पे पहुंचे, हम और आप जब अपनी मौत का सामना करने के लिए आए, तो हमारी और आपकी हालत ये हो कि ना अपने माजी पे कोई अफसोस हो ना मुस्तकबिल का कोई डर हो। अगर ऐसी जिंदगी कामयाब चाहिए तो फिर दीनदारी की जिंदगी गुजारो, दीनदारी की जिंदगी गुजारो। आज हमारे और आपका एक बहुत बड़ा मसला क्या है आपको मालूम है? हम अक्सर ये कर बैठते हैं कि हम दुनिया के मफादात को समझ लेते हैं, हम अपनी इस हकीकी नफा नुकसान के फैसले को नजरअंदाज कर देते हैं। क्या आप बताओ, एक मुसलमान को मालूम नहीं कि हराम क्या है हलाल क्या है? मुसलमान को मालूम नहीं? मुसलमान को मालूम, आम मुसलमान भी बहुत सारी चीजों के बारे में जानता है, हराम क्या है हलाल क्या है, कि एक मुसलमान को यह मालूम नहीं गुनाह क्या है नेकी क्या मालूम नहीं है? मालूम है एक आम मुसलमान को भी, बहुत सारी नेकियां बहुत सारे गुनाह, लेकिन क्या इस जानकारी का वाकईतन हम फायदा उठा रहे हैं? क्या हराम से बच रहे हैं हलाल को अपना रहे हैं? क्या हम और आप गुनाहों से बच रहे हैं नेकियां कर रहे हैं? नहीं, जिंदगी बताती है कि जानते सब कुछ हैं, मानते थोड़ा हैं और अमल करते उससे भी ज्यादा कम है। ये हमारी जिंदगियों की सच्चाई। और आज के माहौल में आप ये बात देखें, ये चीज रफ्ता रफ्ता इस कदर ज्यादा बढ़ती जा रही है कि हम दीन बेजार होते चले जा रहे हैं। बहुत सारे मुसलमान, आप अल्हम्दुलिल्लाह आज नमाज जुमा में यहाँ हैं इस वक्त, आज आप बताइए क्या ये सच्चाई नहीं? ऐन इसी वक्त में मुसलमान नौजवानों की एक बड़ी तादाद ऐसी है जो अभी तक मस्जिदों में दाखिल नहीं हुई। इस वक्त आप देख लें, बहुत लंबी बात ना करें, जुमा हफ्ते में एक दिन का मसला, पंच वक्ता नमाजों की बात तो हम सब की है, पंच वक्ता नमाजें, पंच वक्ता अजान हमारे कानों तक आती है, लेकिन हमारे कदम मस्जिद तक नहीं आ पाते। ये दीन से दूरी, और मैं एक लफ्ज इस्तेमाल करता हूं, हो सकता है दिल से हम बेजार ना हो अपने दीन से, लेकिन अमलन दीन बेजार किस्म का मामला हम और आप भी करते हैं। हम और आप किस हद तक अपने दीन पे अमल कर रहे हैं? मेरे भाइयों, एक बहुत बड़ा नाजुक मसला, इसे समझे। हमने
कामयाबी और नाकामी का जो हकीकी मेयार था उसे भुलाकर फायदे और नुकसान के मेयार पे अपनी जिंदगी को तोला। और फायदा और नुकसान भी वो जो हकीकी फायदा और नुकसान नहीं, जो हमारी छोटी अकल, जो हमारी छोटी सोच, हमारी कम इल्मी जिसमें फायदा दिखा दे उसके पीछे निकल जाते हैं। आप बताओ, अगर मेरे और आपके दिल में ये यकीन हो, हैया अलल फलाह, नमाज की तरफ आना, कामयाबी की तरफ आना है, दुनिया में कौन सा अकलमंद होगा कामयाबी छोड़ के नाकामी लगा रहेगा? ये हमारे और आपके दीन की कमजोरी, दीन से दूरी है। मैं सिर्फ नमाज की बात नहीं कर रहा हूं, नमाज तो दीन का बुनियादी रुकन है, लेकिन आप देखें कारोबार में हलाल और हराम का कितना हम लिहाज करते हैं, सच और झूठ का लिहाज कितना रखते हैं, लोगों के साथ मुआमलात करते हैं, रिश्तेदारों के साथ भी मुआमलात, पड़ोसियों के साथ भी मुआमलात, खानदान के लोगों के साथ भी मुआमलात, अपनों के साथ भी मुआमलात, परायों के साथ भी मुआमलात, हमारे मुआमलात दीन के मेयार पर कितने चलते हैं? क्यों हम यहाँ दीनदार नहीं हो पाते? दीन बेजारी की जिंदगी जो हम गुजार रहे हैं। आप बताओ, जब अल्लाह ने यह बात कही है कि आप ईमान और तकवे की जिंदगी गुजारेंगे, तब हम और आपको जब हम मरने के करीब जाएंगे तब हमें ये अल्लाह ताला खुशखबरी सुनाएगा, माजी का तुम्हें अफसोस भी नहीं, मुस्तकबिल का गम भी नहीं। तो ऐसी बेदीनी या दीन से दूरी की जिंदगी गुजारने वालों को हमें ये लम्हात नसीब हो सकते हैं? जब हमारी जिंदगी की शाम होगी, जब हमारी और आपकी मौत का वक्त होगा, सारी दुनिया भी हमारे हाथ में हो, लेकिन मरते वक्त हमें अपने माजी पर अफसोस हो कि हाय अफसोस के जिंदगी अल्लाह से दूरी में गुजार दी, तो हम कामयाब हुए कि नाकाम हुए? हमें अगर अपने मुस्तकबिल के बारे में डर हो कि पता नहीं मेरे गुनाह कल मुझे क्या अंजाम दिखाएंगे, हम कामयाब कहां हुए अल्लाह के बंदो? दीन से दूरी, दीन बेजारी, दीन से ला ताल्लुकी और दुनिया में डूब जाने का ये जो मिजाज है, इस चीज ने हम और आपको हकीकी कामयाबी के तसव्वुर से बहुत दूर पहुंचा दिया। हम नहीं समझ पा रहे हैं कि हम खुद अपने साथ कितना बड़ा जुल्म कर रहे हैं। हम नहीं समझ पा रहे हैं कि खुद अपनी जिंदगियों के साथ कितना गलत सौदा हम और आप कर रहे हैं। हम नहीं समझ पा रहे हैं कि हम और आपने खुद के साथ कैसी ज़ियादती की हुई है। हमें अंदाजा भी नहीं है कि अल्लाह से दूर जाकर हम कुछ अच्छा नहीं कर रहे हैं। अल्लाह के बंदो, ये मसला याद रखो, ये दीन हमारी जरूरत है, दीन को हमारी जरूरत नहीं है। याद रखो, दीन को हमारी जरूरत नहीं, दीन हमारी जरूरत है, हमें दीन की जरूरत। अल्लाह तबारक व तआला को हमारी बंदगी की जरूरत नहीं, लेकिन अल्लाह की बंदगी मेरी और आपकी जरूरत है। नबी अलैहिस्सलाम को उनकी जिंदगी से, दुनिया से जाने के बाद हमारे और आपकी पैरोकार बनने की अल्लाह के नबी को कोई जरूरत नहीं रह गई है। वो तो हमारी जरूरत है कि नबी का रास्ता हमारे सामने रहे, कदम कदम पे हम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चल सके। भाइयों, एक बात याद रखो, दीनदारी की जिंदगी गुजारोगे दुनिया और आखिरत दोनों जगह के फायदे में रहोगे, और बेदीनी की जिंदगी, दीन बेजारी की जिंदगी, दीन से दूरी की जिंदगी अगर हम और आप गुजारेंगे, जितनी दूरी हमारी जिंदगी में आएगी, हम अपनी दुनिया और आखिरत दोनों जगह का नुकसान करेंगे। मेरे अल्फाज आप समझे, मैं सिर्फ ये नहीं कह रहा हूं कि दीन से दूर होने का नुकसान आखिरत में मिलेगा, नहीं, आखिरत से पहले हम अपनी दुनिया का भी नुकसान करेंगे। वजह क्या है? वजह यह है कि अल्लाह ताला ने हमारे दीन को ऐसा बनाया है कि यह दीन हमारी और आपकी दुनिया को भी बेहतर करता है और हमारी आपके आखिरत को भी संवारता है। इसीलिए अल्लाह के बंदो, एक एक मसले में छोटी सी छोटी दीन की बात आपके सामने आती, हर एक बात को अपनाने की कोशिश करो, थोड़ा थोड़ा करके अपने आप के अंदर तब्दीली लाओ, लेकिन जिंदगी को अल्लाह ताला की दीनदारी के मेयार पे लाने की कोशिश करो कि यही असल में कामयाबी है। और इसी पर जब हम और आपकी मौत होगी तो मसला ये होगा कि अल्लाह ताला की तरफ से हमारे और आपके लिए खुशखबरियां आएंगी। चलिए मैं आपके सामने तीन चार ऐसे नुकसान गिनाता हूं, अगर बेदीनी की जिंदगी हम गुजारेंगे इसका हमें क्या नुकसान होगा। मैं तीन चार बड़े नुकसान गिनाता हूं, ये बात याद रखें, नुकसान सिर्फ इतना ही नहीं जितना मैं बता रहा हूं। मैंने सादा अल्फाज में आपको बता दिया, ये दीन अगर हम अपनाते हैं हमारी दुनिया और आखिरत दोनों की भलाई है, और इस दीन से दूर जाते हैं तो हमारी और आपकी दुनिया और आखिरत दोनों जगह का नुकसान है। सादा अल्फाज में मैंने आपके सामने बता दिया, लेकिन खास तौर पर मैं आपके सामने कुछ नुकसान गिनाता हूं। एक नुकसान तो ये होगा कि जिस कदर हम दीन से दूर होते जाएंगे उतना ही अल्लाह ताला से हम और आप दूर होते चले जाएंगे।
जिस कदर अल्लाह ताला से हम दूर होंगे, हमारा मसला यह है कि सारी दुनिया और सारी आखिरत जिसके हाथ में हम उससे दूर होते चले जाए, नफा और नुकसान के सारे मामला जिसके हाथ में हम उससे दूर होते चले जाए, जिसने हमें पैदा किया, हमारी एक एक सांस को जो चलाता है, हम उससे दूर होते चले जा रहे हैं। दीन से दूरी सिर्फ दीन से दूरी नहीं, दीन से दूरी में सबसे बड़ा नुकसान यह है कि हम अल्लाह ताला से दूर हो जाते। और यकीन मानो अल्लाह के बंदो, अल्लाह से दूर होने से बड़ा इस दुनिया में कोई नुकसान नहीं। इसीलिए इस्लामी शरीयत ने यह बात बताई कि शिर्क से बड़ा इस दुनिया के अंदर कोई गुनाह नहीं है। क्यों? इसलिए कि मुशरिक अल्लाह से कट जाता है, अल्लाह से दूर हो जाता है, पूरी तरह नहीं तो कम से कम अपने कुछ मामलात वगैरह अल्लाह से जोड़ लेता है, अल्लाह से कट जाता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने शिर्क को सबसे बड़ा जुर्म करार दिया है। अल्लाह के बंदो, दीन से दूर होते जाओगे तो अल्लाह ताला से दूर होते जाओगे, दीन से कटते जाओगे तो अल्लाह ताला से कटते चले जाओगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के दरमियान देखा कि नमाजों में थोड़ा सा देर से आ रहे हैं। कुछ सहाबा के बारे में अल्लाह के नबी ने देखा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा में थोड़ी सी देखी कि जरा दूर हो रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यज़ालु क़ौमुन यतअख़्खरून हत्ता युअख़्खिरहुमुल्लाह। लोग बराबर थोड़ा थोड़ा पीछे होते रहते यहां तक कि अल्लाह उनको पीछे ही ढकेल देता है। हम अल्लाह से दूर होते जाएंगे, अल्लाह हमसे सबको अपने आप से दूर कर देगा। और आप ये बात याद रखो, अल्लाह के बंदो, जिसके हाथ में हमारी और आपकी दुनिया के सारे मामलात हैं, उससे दूर होने से बड़ा नुकसान दुनिया के अंदर आखिरत के अंदर क्या हो सकता है? आप ये बात यकीन रखो। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। लोगों सुनो, अल्लाह के जिक्र ही से दिलों को सुकून नसीब होता है। अल्लाह से दूर जाके हम दुनिया में कहां सुकून पाएंगे? अल्लाह के बंदो, अल्लाह से दूर जाके हमारी और आपकी जिंदगी में सुकून इत्मीनान कहां से आएगा? इस दुनिया में इससे बड़ी महरूमी क्या होगी कि हम अल्लाह ताला के नाम लेवा तो है लेकिन अल्लाह से हमारा ताल्लुक ना होने के बराबर है या कमजोर से कमजोर होता चला जा रहा है। इससे बड़ी महरूमी इस दुनिया के अंदर क्या हो सकती है? आप बताओ मेरे भाइयों, दीन से दूरी का सबसे बड़ा और सबसे पहला नुकसान यह होगा कि हम अल्लाह तबारक व तआला से कटते चले जाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला से दूर होते चले जाएंगे। और ये बात याद रखना, अल्लाह बड़ा रब करीम है, बड़ा करीम है, बड़ा गफूर है, बड़ा रहीम है। भटकते बंदों को वो वापस लौटने का मौका देता है, अल्लाह ताला बंदों को वापस पलटने का मौका देता है। कितना मौका देता है पता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मरने से पहले पहले तक भी अल्लाह ताला तौबा का दरवाजा खुला रखता है। अल्लाह के नबी ने ये बात बयान फरमाई, एक बंदा अगर तौबा करता है तो अल्लाह ताला इतना खुश होता है, इतना खुश होता है। इसलिए नहीं कि अल्लाह का कोई फायदा नहीं, बंदे के लिए अल्लाह ताला इतना खुश होता है कि एक बंदा भटकने के बाद अगर तौबा करता है। अल्लाह के नबी ने मिसाल देकर कही, तुम में से कोई आदमी अगर ऊंट पे सवार है, सहरा में जा रहा है, एक जगह लेटता है, उसी ऊंट पर उसका खाना पानी और इस सहरा से निकलने का जरिया यही ऊंट है, वो लेटता है, अचानक उठकर देखता है तो ऊंट गायब है। अब सहरा से निकलने के लिए कोई सवारी नहीं, पैदल निकल के सहरा से बाहर जा नहीं सकता, और खाने पीने के लिए जो कुछ था वो उसी ऊंट पे था, ऊंट के साथ वो भी चला गया। अब वो देखता है, थक हार कर बैठ जाता है और ये यकीन हो जाता है कि अब मौत के अलावा मेरा कोई हल नहीं है। ऐसी सूरत में फिर उसकी आंख लग जाती है और दोबारा आंख खुलती है तो क्या देखता है कि वो ऊंट जो भाग गया था वापस लौट कर आ गया है। तो बंदे को इतनी खुशी होती है, इतनी खुशी होती है, इसलिए कि यूं लगा था जिंदगी हाथ से फिसल गई थी और ऊंट को दोबारा देखकर लगता है जिंदगी फिर से मेरे हाथ में आ गई है। तो वो इतना खुश होता है, अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए इतना बेकाबू होता है कि ये कहने के बजाय कि अल्लाह मैं तेरा बंदा हूं, तू मेरा रब है, बंदा खुशी में ये बोल जाता है कि अल्लाह तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूं। सुभान अल्लाह, इस कदर ज्यादा खुशी का जो आलम एक बंदे पे तारी होता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बंदा तौबा करता है तो अल्लाह ताला को इतनी ज्यादा खुशी होती, लेकिन जब बंदा अल्लाह ताला से बेनियाज होता है ना, तो अल्लाह तबारक व तआला भी बेनियाज हो जाता है। वो तो है ही बेनियाज पहले से, वो जो बंदे को हिदायत देने का मामला, बंदा जब हिदायत पाना नहीं चाहता तो अल्लाह तबारक व तआला भी हिदायत नहीं देता। आप और मैं अगर
दीन पे नहीं चलना चाहते, अल्लाह ताला जबरदस्ती मुझको और आपको दीन का पाबंद नहीं करता। नुवल्ली ही मातवल्ला, बंदा जिस रुख पे जाना चाहता है उसी रुख पे चला देते हैं। अल्लाह के बंदो, बेदीनी की ये जिंदगी, दीन से दूरी की ये जिंदगी का सबसे बड़ा नुकसान ये होगा, हम अल्लाह से कट जाएंगे, अल्लाह से कट जाएंगे, हमारा ताल्लुक अल्लाह से कमजोर पड़ जाएगा, हम अल्लाह से दूर हो जाएंगे। और जिंदगी बेमाना है अगर अल्लाह से मेरा और आपका ताल्लुक नहीं। जिंदगी यूं समझिए कि अपनी कीमत गवा बैठती है अगर मेरा और आपका अल्लाह तबारक व तआला से ताल्लुक ना हो, जो हम सब का, इस पूरी कायनात का, यहाँ के जर्रे जर्रे का खालिक है, मालिक है, राजिक है, माबूद बरक है, सब कुछ हमारे मामला जिसके हाथ में है, उससे खटकर हम क्या बना लेंगे दुनिया, क्या बना लेंगे अपनी आखिरत। भाइयों, दीन से दूरी का सबसे बड़ा और पहला नुकसान, हम अल्लाह ताला से दूर हो जाएंगे। दूसरा मकसद ये होगा, दूसरा बड़ा नुकसान ये होगा दीन से दूर जाने का, जिंदगी के मकसद को हम भूल जाएंगे, हमारी जिंदगी एक बेमकसद जिंदगी होकर रह जाएगी। आप ये बात याद रखें, अल्लाह ने हम और आप की जिंदगी को एक पाकीजा मकसद दिया है, और वो मकसद है अल्लाह ताला की बंदगी करना। इस बंदगी के मकसद ने हमें बांध के रखा है, हमें अल्लाह ताला ने एक सिस्टम में रखा है, एक निजाम में रखा है, जिसकी वजह से हमारी और आपकी जिंदगी एक मिसाली जिंदगी बनती है। हम इंसान भी मिसाली इंसान बन जाते हैं, कब तक, जब तक अपनी जिंदगी के मकसद से जुड़े रहते हैं। एक आदमी बेदीन अगर होता है तो फिर उसका मसला ये होता है कि वो अपनी जिंदगी के मकसद को भुला देता है, और जिंदगी के मकसद को जब भुला देता है ना इंसान, जब अपनी जिंदगी के मकसद को भुला देता है तो जानवर नहीं, जानवरों से भी ज्यादा गया गुजरा हो जाता है। इसे आप कोई गाली ना समझें कि इंसान को जानवर से गया गुजरा कहा जाए, ये कुरान मजीद का पैगाम है, कुरान मजीद के अल्फाज हैं। अल्लाह ने कहा लहुम कुलूबुल ला यफकहून बिहा व लहुम अयुनुल ला युबसिरून बिहा व लहुम आदानुल ला यस्मऊन बिहा उलाइका कल अनआम बल हुम अदल। अल्लाह ने कहा ये जो मुशरिक हैं जिनके सामने अल्लाह का पैगाम आ रहा है, ये जो काफिर हैं जिन तक अल्लाह की तालीमात आ रही फिर भी नहीं सुन रहे, लहुम कुलूबुल ला याकिलूना, बस दिल दिए हैं समझते नहीं हैं, अल्लाह ताला ने कान दिए हैं सुनते नहीं हैं, और उनको अल्लाह ताला ने आंखें दी हैं देखते नहीं। अल्लाह ने फरमाया उलाई का कल अनाम, ये लोग जानवरों जैसे, चौपायों जैसे हैं, बल हुम अदल, उससे भी कहीं ज्यादा गए गुजरे। याद रखना अल्लाह के बंदो, दीन से दूर जाओगे अपनी जिंदगी के मकसद से कट जाओगे, और जिंदगी के मकसद से कटोगे जिंदगी यकीन मानो जानवरों से भी ज्यादा बदतर हो जाएगी। मैं तफसील में जाना नहीं चाहता, लेकिन दो मिसालें आज आपको देना चाहता हूं। वेस्टर्न कंट्रीज, मगरबी ममालिक, यूरोप, अमरीका वगैरह, आप जानते हैं वहां की अक्सरियत अपने आप को ईसाई मानते हैं वो अपने आप को, लेकिन सच ये है कि वो ईसाइयत से भी कोई रिश्ता नहीं रखते, उन्होंने अपनी जिंदगी के मकसद को भुला दिया है। अब उनके पास सब कुछ है, बज़ाहिर पैसा है, आप देखेंगे शहर इतने खूबसूरत, दुनिया के अंदर पुरसुकून, अच्छे खासे शानदार, एक एक घर भी महल जैसा, सब कुछ है, लेकिन जिंदगी का मकसद नहीं है, जिंदगी का मकसद नहीं है, तो ये बहुत आबाद बस्तियां भी अंदर से बड़ी वीरान है अल्लाह के बंदे, ये अंदर से बड़े खोखले हैं, ये अंदर से बड़े खोखले हो गए। आप यकीन करो, मुसलमान बनाकर अल्लाह ताला ने आपकी जिंदगी को एक मकसद दिया है, और इस मकसद ने हम और आपकी जिंदगियों को बड़ा सहारा दिया हुआ है, वरना यही दुनिया, यही दौलत, यही दुनिया की तरक्कियां, उन लोगों के पास सब कुछ है। आज देख लो आप बड़े बड़े शहरों में जीने वालों के एक एक घर को आप देखें, बागीचे के साथ शानदार घर, घर के अंदर असबाबे तायुस सारे के सारे, और कानून के नाम पे इतनी छूट, शराब पियो, जिना करो, जो चाहे करो, लेकिन सबसे बड़ी चीज ये है जिंदगी का मकसद उनकी जिंदगी में नहीं है। आज उनकी जिंदगी कैसी आपको मालूम है, वो सुकून तलाश करने के लिए जानवरों से भी ज्यादा गए गुजरे हो रहे। ये जो कुरान में अल्लाह ने कहा बलहुम अवल, ये जानवरों से ज्यादा गए गुजरे, ये खुली आंखों आप देख सकते हैं, आपको मालूम है। हो सकता है आप में से बहुत सारे हजरात ने ये बात सुनी हो, देखी हो, पढ़ी हो कहीं, बहुत सारे ऐसे हैं जो
मगरबी दुनिया छोड़कर मशरक में आते हैं कि मशरक वाले ये मजहब में जीते हैं, खुदा पे यकीन रखने वाले हैं, किसी साधु की मजलिस में शरीक हैं। कई तो मुसलमान हो रहे हैं, कई तो गैर मुस्लिम बुतों के पास, साधुओं के पास, बाबाओं के पास आकर रूहानियत की तलाश में है, और उनके मुकाबले में कई ऐसे हैं जो जंगलों में निकल गए, नंग धड़ंग निकल गए। वो कहना चाहते हैं हम एक्सप्लोर करना चाहते हैं, जिंदगी के हकायका हकायक खोल कर देखना चाहते हैं। यानी एक आदमी नंग धड़ंग निकल गया, औरतें नंग धड़ंग निकल गई, ये उसको नहीं जानता, ये उसको नहीं जानती, जबान नहीं जानते, कुछ नहीं जानते, एक दूसरे से मिलते हैं, फिर एक दूसरे के साथ दोस्ती बनाना चाहते हैं, और ताल्लुकात बनाने के बाद वो समझना चाहते हैं हम इंसान क्यों है, कैसे एक दूसरे के साथ। यानी वो जो जमाना समझिए ना कि जो जाहिलियत का दौर था, उस अंदाज की यूं समझिए, खुद अपनी तलाश में वो जंगलों में भटक करें। अभी दो चार दिन पहले मैंने एक खबर देखी, अभी दो चार दिन पहले, हो सकता है आप जाकर इंटरनेट पे सर्च करके देखें तो आपको भी ये खबर मिले, कनाडा के इलाके में और बहुत सारे मुल्कों के अंदर, थोड़े थोड़े हैं लेकिन अभी हैं, लोग अपने आप को ये कहने लगे हम डॉग मैन हैं, हम डॉग मैन हैं, यानी मतलब ये कि हम कुत्ते हैं, अल्लाह ने इंसान बनाया है, कह रहे हम कुत्ते हैं, और उनमें से बाज बाकायदा अपनी दुम लगाए हुए हैं, कुत्ते की तरह अपने चेहरे पे मास्क चढ़ाए हुए, ये सब वो कर रहे हैं क्यों? जिंदगी बेमकसद हो गई है, सब कुछ है, खाना है, पीना है, ख्वाहिशात है, आप क्या समझते हैं ख्वाहिशात से जिंदगी को सुकून मिलता है? उनके लिए जीना कोई माना नहीं रखता, लेकिन वो सब कुछ शराब जीना सब में डूब कर, पुरतायुश बिस्तर, पुरतायुश मकान है, जिंदगी में मकसद नहीं है तो वो तलाश करते फिर रहे हैं, कभी कुत्ते भी बन रहे हैं, कभी कुछ और भी बन रहे हैं। मेरे भाइयों, बेदीनी की जिंदगी का अंजाम यही होता है, अंजाम यही होता है, मकसद जिंदगी अगर भुला बैठे ना, अल्लाह ना करे अंजाम यहीं तक जाकर पहुंचता है। इसलिए अल्लाह के बंदो एक मसला याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला से दूर जाकर गुजारी जाने वाली जिंदगी, दीन से दूर जाकर गुजारी जाने वाली जिंदगी पूरी तरह ना सही, ये तो अंजाम है जो आप देख रहे हैं, वरना कहीं ना कहीं हम भी मकसद को भूल कर अपनी जिंदगी में ऐसी ही ठोकरें खा रहे हैं। कई मरतबा एक आदमी ये देखता है, मैंने कारोबार किया नाकाम हो गया, मेरी बीवी से मेरे मामला नहीं बन पाए, बच्चे मेरे हाथ से निकल गए, आदमी कहता है मेरे जीने का फायदा क्या, मैं खुदकुशी कर लूंगा। क्यों होता है? उसकी जिंदगी में मकसद सामने नहीं है। मकसद अगर सामने होगा ना जिंदगी का, तो फिर आदमी चाहे जितनी दुनिया की मुश्किल आता है, वो अपनी जिंदगी के मकसद के साथ जुड़ा हुआ मेहनत करेगा। यह है कामयाब इंसान का फायदा। दीनदारी की जिंदगी आपको एक बामकसद इंसान बनाकर जिंदगी जीना सिखाती है। हाजी ने गिरामी, तीसरा एक नुकसान आपके सामने गिनाता हूं, बेदीनी की जिंदगी होगी तो क्या होगा पता है? बेदीनी की जिंदगी अगर होगी तो एक तीसरा बड़ा नुकसान यह होगा कि शैतान मुझ पर और आप पर गालिब आ जाएगा, शैतान हम पर मुसल्लत हो जाएगा। और शैतान के बारे में एक बात याद रखना, अल्लाह ने साफ तौर पे कहा इन शैतान लकुम अदू, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, और दुश्मन से कभी किसी भलाई की तवक्को मत रखना। अल्लाह ने कुरान में साफ तौर पे बताया इन्नहु लैसा लहु सुल्तानुन अलल लदीना आमनु व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, ये जो इबलीस है, ये जो उसकी जुर्रियत है, इसे उन लोगों पर जो ईमान वाले होते हैं, जो अल्लाह पे तवक्कुल करने वाले, इन पे तसल्लुत नहीं, इख्तियार होता नहीं, हासिल होता। इन्नमा सुल्तानुहु अलल लदीना यतवल्लौना, ये शैतान उन पे गलबा पाता है जो उससे नजदीकी बढ़ाते हैं, वल्लदीना हुम बिही मुशरिकून, और जो अल्लाह ताला के साथ शिर्क करने वाले होते हैं। यानी इस आयत में अल्लाह ने साफ तौर पर बताया अगर तवक्कुल जिंदगी में नहीं है, अगर ईमानी जिंदगी मेरी और आपकी नहीं है, दीनदारी हमारी और आपकी जिंदगी में नहीं, शैतान का तसल्लुत बढ़ता जाएगा। और शैतान जब गलबा पाता है ना, दो काम वो करता है, वो अजली दुश्मन है, वो अबदी दुश्मन है। वो हजरत आदम की पैदाइश के वक्त से दुश्मन हुआ है, और कियामत के दिन जहन्नम में जाने तक, वो जब तक जहन्नम में नहीं जाता और अपने साथ एक बड़ी ताजात बनी आदम की लेके नहीं जाता, तब तक का दुश्मन है, वो कभी खत्म नहीं होगी। और दुश्मन ये इबलीस, उसकी जरूरियत, ये अगर हम पे गालिब आएंगे और आएंगे, याद रखना जिंदगी बेदीनी की अगर गुजरेगी, ये शैतान का गलबा मुझ पर और आप पर होगा, वो दो काम करेगा, एक तो ये कि हम और आपको गुमराह करेगा, बहकाएगा, भटकाएगा, अकीदे में भी गुमराह करेगा, इबादत से भी दूर ले जाएगा, मामलात में बिगाड़ में भी मुबतला करेगा, अखलाक को भी बिगाड़ेगा। एक तो अल्लाह की तरफ से उसे जो छूट दी गई है उसका पूरा पूरा फायदा उठा के हर तरह से हमें गुमराह करने की कोशिश करेगा, और करेगा हम और आपको गुमराह,
और दूसरे नंबर पे ये होगा कि शैतान बनी आदम को सिर्फ गुमराह ही नहीं करता, शैतान तकलीफ भी देता है। इसलिए कि आदम और आदम की औलाद जिस कदर तकलीफ में रहती है उस कदर उसे सुकून मिलता है। जैसे हम और आप दुश्मन की खुशी, दुश्मन की तकलीफ देखकर सुकून महसूस करते हैं ना, इंसानों के अंदर देखते हैं आप ये मिजाज। एक दुश्मन को बर्बाद होते देख के आदमी को सुकून मिलता है। इबलीस बनी आदम को तकलीफ देकर वैसे ही सुकून मैसर करता है। आप यकीन करो अल्लाह से दूर जाओगे ये दोनों मामलात मेरे और आपके साथ होंगे। बेदीनी की जिंदगी में ये होगा कि हम जरा इधर हटके हटे कि शैतान ने तसल्लुत पा लिया, इख्तियार पा लिया, और उसके बाद शैतान हम और आपको बहकाएगा, फटकाएगा और ज्यादा दूर ले जाएगा। और उतना ही नहीं, हम और आपको तकलीफ देगा। ऐसी ऐसी तकलीफें कि जिन तकलीफों के बारे में हमारा गुमान भी नहीं होगा ये शैतान की तरफ से आ रही, लेकिन शैतान उसका सबब बनेगा और वो हमारी और आपकी जिंदगी को तकलीफों का गहवारा बना देगा। यकीन मानो अल्लाह के बंदो, अगर इसकी तफसील करने जाऊं तो आज ये जो कुछ हम देखते हैं ना, जादू है, जिन है, फुला है, कारोबार में नुकसान है, साया हो गया, फुला हो गया, ये सब बेदीनी का नतीजा अल्लाह के बंदो। लोग इंसानों को इंसानों की तकलीफ की वजह मानते हैं, फुला ने जादू कर दिया, फुला ने ये करे। अल्लाह के बंदो, अपने आप को अपने नुकसान का जिम्मेदार मानो। हमने बेदीनी इख्तियार की, शैतान का इख्तियार बढ़ता गया और शैतान ने बाज इंसानों को जरिया बनाकर हमारा और आपका नुकसान किया, हमें तकलीफें दी। यकीन मानो ये शैतान गुमराह भी करता है, शैतान तकलीफ भी देता है, और ये दोनों की दोनों बातें मेरी और आपकी जिंदगी के लिए आखिरत से पहले इस दुनिया को बर्बाद करने का जरिया बनती है, और आखिरत में तो गुमराही का नुकसान उठाना ही पड़ेगा। ये तीसरा बड़ा नुकसान है कि शैतान का गलब और तसल्लुत मेरा मुझ पर और आप पे हो जाता है, और बेदीनी की जिंदगी गुजारेंगे, अल्लाह से दूर जाएंगे, शरीयत इस्लामिया की तालीमात को नजरअंदाज करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला की हिदायत को पसे पुश डालेंगे, अपने आप को अल्लाह ताला की हिदायत के मुताबिक जीने वाला मुसलमान नहीं बनाएंगे। चौथा एक बड़ा नुकसान होगा, वो क्या है मालूम है? आप और मैं इस दुनिया में जीने का हुनर और सलीका अपने हाथ से गंवा देंगे। देखो इंसान के इस दुनिया के अंदर सबके साथ मामला है, मेरा मेरे रब के साथ मामला है, मेरा मेरे अपने वालिदैन जिनके जरिए मेरा वजूद हो उनके साथ मामला है, मेरा अपनी बीवी के साथ मामला, मेरे अपने बच्चों के साथ मामला, मेरे अपने भाइयों बहनों के साथ मामला, मेरा अपने समाज के रिश्तेदारों से मामला, मेरे अपनी पड़ोसियों के साथ मामला हैं, मेरे अपने मेरी अपनी जिंदगी के मसाइल हैं, मेरे अंदर जो भले और बुरे जज्बात उभरते हैं उनके साथ मामला। इस्लाम का सबसे बड़ा इतना फायदा हमारी और आपकी जिंदगी में ये होता है, इनमें से हर एक के साथ मामला करने का तरीका इस्लाम हम और आपको सिखाता है। अल्लाह ताला हमें बताता है कि हमें अल्लाह के साथ कैसे मामला है, वालिदैन के साथ कैसे मामला करना, औलाद के साथ कैसे मामला करना, यानी यूं समझिए कि बना बनाया एक कंप्लीट सिस्टम है। किसी के साथ आप अपने सड़क में गुजरने वाले कुत्ते के साथ मामला करना चाहते हैं, इस्लाम सिखाता है उस कुत्ते के साथ मामला कैसा करना है। एक मच्छर आपको काट रहा है, इस मच्छर के साथ क्या मामला करना चाहिए, इस्लाम ने सब आपको सिखाया हुआ है। दीन से दूर जाओगे तो क्या होगा पता है? ये सारे मामलात करने का एक बना बनाया जो सिस्टम है वो पूरा सिस्टम ही आप हाथ से जाने दे दो, फिर उसके बाद क्या होगा? अल्लाह के साथ मामला कैसा रखना है मालूम नहीं, अपनी तरफ से कुछ भी किए जा रहा हूं। बीवी के साथ मामला करना, शौहर के साथ मामला कैसे करना है नहीं मालूम है, मिजाज गुस्सेला है तो गुस्से के मामला कर रहा हूं, और मिजाज ठंडा है तो इतनी सुस्ती के सर पे बीवी चढ़ जा रही है या शौहर बीवी पे जुल्म कर रहा है, सब कुछ चलता रहे। ऐसे बिगाड़, ऐसी ऊंच नीच का शिकार होगे, जिंदगी जियोगे जरूर लेकिन किसी मसले में जिंदगी जीने का कोई उसूल तुम्हारे पास नहीं रह जाएगा, जिंदगी जीने का कोई उसूल तुम्हारी जिंदगी में नहीं रह जाएगा। अल्लाह के बंदो, अगर अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करने लगे फिर मसला इतना आसान हो जाएगा, सब कुछ सेट है, तय है, कुछ नहीं करना है, ये तयशुदा रास्ते पे आगे बढ़ते चले जाना है, कदम ब कदम आगे बढ़ते जाना है। दीन से दूर होकर कोई फायदा नहीं। ने कहा इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अक्वम, ये दीन
तुम्हें ये कुरान तुम्हें उस रास्ते की तरफ लेकर जाता है जो रास्ता सबसे सीधा और सच्चा रास्ता है। उस सीधे रास्ते से महरूम हो जाओगे। आप कई बार कहते हैं ना, मुझे नहीं समझ में आता मैं कैसे अपने बच्चे को समझाऊं। यूं नहीं समझ में आता कि आपने बच्चे की तरबियत और बच्चे के साथ मामला करने का इस्लाम ने तरीका क्या सिखा ही नहीं। बेदीनी है, जहालत है, लाइल्मी है। आपको पता नहीं मैं अपनी बीवी को कैसे समझाऊं, मैं अपने शौहर को कैसे समझाऊं। मुझे समझ में नहीं आता कि मैं अपने मालिक को अपनी बात कैसे समझाऊं। मुझे समझ में नहीं आता कि अपने माथे तो नौकरों को मैं कैसे समझाऊं। समझ में कैसे आएगा? जिंदगी में अल्लाह ताला ने बनाया जो सिस्टम दिया था दीन के नाम पे, इस्लाम के नाम पे, नबी की तालीमात के नाम पे, किताब और सुन्नत के नाम पे, कभी पढ़ा नहीं, बेदीनी की जिंदगी गुजार रहे हो, सारा सिस्टम हाथ से गवा बैठे हो, तो फिर सिस्टम कहां से आएगा? नतीजा क्या होगा? हफिज दशई वन का शिया, एक दो मामलात में सही रुख पे चल भी गए, 10 मामलात में गलती करोगे, ठोकरें जरूर खाओगे। मेरे भाइयों, वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं गुफ्तगू को बहुत लंबी करूं, इजाजत मुझे नहीं देता वक्त कि मैं बहुत ज्यादा लंबी गुफ्तगू करूं, लेकिन ये पैगाम आपको देना चाहता हूं। दीन बेजारी, दीन से दूरी, दीन से ला ताल्लुकी और बराए नाम इस्लाम से रिश्ते की ये जिंदगी दुनिया और आखिरत दोनों जगह मेरा और आपका नुकसान कर रही है, मेरी और आपकी दुनिया और आखिरत दोनों जगह का नुकसान कर रही है। इसके मुकाबले में अगर दीनों ईमान वाली जिंदगी गुजारोगे, मैंने जैसे आगाज में कहा, माजी का खौफ, माजी के लिए गम भी नहीं होगा, माजी पे अफसोस भी नहीं होगा और मुस्तकबिल के लिए कोई फिक्र भी नहीं होगी, आइंदा के लिए कोई परेशानी भी नहीं होगी। ऐसी मिसाली जिंदगी अल्लाह मुझको और आपको नसीब करेगा। मैं कुरान मजीद की एक आयत आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ। देखो, ऐसी ही कामयाब जिंदगी गुजारने वालों के लिए अल्लाह ने कितना बड़ा वादा किया। अल्लाह ने फरमाया, इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाह ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ। अल्लाह ने फरमाया, जिन लोगों ने ये कहा रब्बुनल्लाह हमारा रब अल्लाह ताला है, ثُمَّ اسْتَقَامُوا इस ऐलान इस इकरार के साथ सारी जिंदगी जमे रहे, डटे रहे, दीनदार बने रहे, अल्लाह ताला के दीन से चिमटे रहे, क्या होगा? تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ, उनके पास फरिश्ते उतर कर आएंगे। सुभान अल्लाह। मुफस्सिरीन ने लिखा, ये इंसान की मौत के वक्त होगा। इंसान जब मरने वाला होगा ना, अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ते भेजे जाएंगे और फरिश्ते आकर इंसान से क्या कहेंगे? अल्लाह तखाफु वला तहजनु, वो आके खुशखबरी देंगे, कहेंगे ना डरो ना गम करो, यानी मुस्तकबिल का डर भी मत रखो और माजी के छूटने का गम भी मत करो। वही बात जो मैंने आगाज में कही, फरिश्ते आकर ये खुशखबरी देंगे, न माजी का गम करो न मुस्तकबिल का डर रखो, वो अबशिरु बिल जन्नति लती कुंतुम तुअदून, उस जन्नत की खुशखबरी सुन लो जिस जन्नत की खुशखबरी जिसका वादा तुमसे किया जाता था। अभी दुनिया से गए नहीं, यही से खुशखबरी सुनाई जा रही कि जन्नत तुम्हारी मुंतजर है। सुभान अल्लाह। वो अबशिरु बिल जन्नति लती कुंतुम तुअदून, और उसके बाद आगे कहा गया, नहनु औलियाउकुम फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, हम इस दुनिया में भी तुम्हारे दोस्त हैं और आखिरत में भी तुम्हारे दोस्त हैं। मुफस्सिरीन ने लिखा कि यहां हमसे मुराद या तो फरिश्ते हैं और फरिश्तों की दोस्ती कामयाबी की जमानत है, और बाद मुफस्सिरीन ने लिखा ये अल्लाह की तरफ से फरिश्ते कहेंगे, अल्लाह दुनिया ही में कहेगा मैं तुम्हारा दोस्त हूं। सुभान अल्लाह। नहनु औलियाकुम फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा, आखिरत में भी मैं तुम्हारा दोस्त हूं, और इतना ही नहीं, जन्नत में जाने के बाद कहा जाएगा वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, और जन्नत जहां जा रहे हो ना, जो चाहे वो मिलेगा, वलकुम फीहा मा तदउन, जो मांगोगे जिसका मुतालबा रखोगे वो मिलेगा। दुनिया मिली ना मिली, आधी मिली, अधूरी मिली, थोड़ी देर के मिली लिए मिली या मुस्तकिल मिल गई, लेकिन जन्नत में जो चाहो मिलेगा, जो मांगो मिलेगा। और कहा नुज़ुलम मिन गफूरिर रहीम, रहम करने वाले बख्शने वाले रब की तरफ से ये इब्तिदाई मेहमान नवाजी होगी, उसके बाद जो हकीकत में अल्लाह नवाजेगा उसका तो क्या कहना। सुभान अल्लाह। अल्लाह के बंदो, दीन बेजारी की जिंदगी, दीन से दूरी की ये जिंदगी छोड़ दो, एक एक बात को सुनो, एक एक बात को अपनाओ। मैं तफसील में जा नहीं सकता, आपके मेरे लिबास, शक्ल और सूरत, आपकी दाढ़ी, आपका लिबास, आपका ईमान, आपकी जबान, आपके मुआमलात, आपकी इबादत, आपकी नमाज, आपका रोजा, दीन के हर बाब में अपने आप को दीनदार बनाने की कोशिश करो। आप यकीन करो, जितने हम दीनदार बनते हैं हकीकत में
खुद पे हम एहसान करते हैं। अल्लाह ने फरमाया इन अहसनतुम अहसनतुम लिअनफुसिकुम, अगर तुम कुछ अच्छा करते हो तो अपने साथ अच्छा करते हो, व इन असअतुम फलहा, अगर कुछ बुरा करते हो तो उसका अंजाम भी तुम्हारे अपने नफ्सी को भुगतना पड़ता है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को वाकई मानों में दीनदार बनकर जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। जो नुकसान मैंने गिनाए उसके अलावा भी बहुत सारे नुकसान, अल्लाह ताला इन तमाम नुकसान को समझ कर अपने आप को समझदारी का फैसला लेने वाला बनाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तिलावते कलामुल्लाह, नाते नबी हम्द बारी तआला, कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी इस्लाह करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल इस्लाम का पैगाम को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे हर नई वीडियोस आने वाली आप नोटिफिकेशन मिलती रहे।